Hello and a very welcome back to all. Today we are going to understand about the topic related to flowers. So in your unit, which is morphology of angiosperms, we are going to understand a bit about the general structure of flower and also types of flower, like how we can bifurcate flowers, how can we name, not name, but how can we say that whether this flower is what kind of flower. That bifurcation we will learn based upon certain criterias, right? So let us start first of all with the very basic understanding of flower. So we know that flower is the most obvious part of the flower, right? So whenever we see a plant, we know that the very first thing that we want to see actually is flower. So it is a very obvious part, very clearly visible part for us, right? And most of the people buy plants for their flowers only because they are showy. Now, but we need to know that in some plants these flowers are extremely showy, right? And whereas in some it is not easily visible. So bahut sare plants hain jisme flowers jo hai showy hai, big hai, dekhne se pata chalta hai ki ye iska flower hai, right? But bahut sare plants aise hain jinme flowers itne bade nahi hote, showy nahi hote, attractive color nahi hota, तो वो फ्लावर शायद अच्छे से विजिबल नहीं होता, हम देख नहीं सकते, बट हर प्लांट में फ्लावर होता है, राइट? सो एवरी प्लांट हैज़ फ्लावर. इट माइट बी शोई और इट माइट नॉट बी शोई, राइट? बट एवरी प्लांट हैज़ फ्लावर एंड द मेन पर्पज़ ऑफ अ फ्लावर इन प्लांट इज़ टू बी एबल टू रिप्रोड्यूस सेक्शुअली, राइट? सो चाहे वो प्लांट शोई हो, चाहे वो फ्लावर जो है वो शोई हो या फिर वो फ्लावर शोई ना हो, हर तरह के फ्लावर का एक ही पर्पज़ होता है एंड दैट इज़ रिप्रोडक्शन, राइट? सो दैट प्लांट में फ्लावर बनेगा, फ्लावर में से फ्लावर में मेल और फीमेल, फीमेल एग और मेल पोलन दोनों के बीच में फर्टिलाइजेशन होगा, फ्रूट बनेगा, फ्रूट में सीड्स होंगे और वो सीड्स फिर दूसरी जगह पे जाएंगे या फिर डिस्पर्स होंगे, तो उस सीड में से वापस से उस प्लांट का नया प्लांट बनेगा, राइट? तो एवरी फ्लावर हैज़ दिस मेन फंक्शन ऑफ रिप्रोडक्शन, वेयर फ्रॉम द फ्लावर द मेल pollen and the female egg fertilization takes place and this leads to formation of fruits which has seeds and these seeds will then disperse leading to the formation of a new plant, right? So the main purpose of any flower is always reproduction and therefore we can define flower as a reproductive structure which is found in angiospermic plants, right? So we all know this much about flower and now let us know very quickly about parts of a flower. आप सब ने flowers के अलग अलग parts I think already पढ़े हुए हैं, right? But this is just a quick recap. हम फटाफट देख लेते हैं कि what are the parts of a flower, right? So a flower contains four sets of parts, right? We know that a flower has four parts and these are arranged in whorls on the receptacle, right? So this is receptacle and I suppose that by now after learning about inflorescence we all know that what is receptacle, right? So receptacle is this cup shaped part, the expanded part of the pedicel, right? So this part is receptacle. So all these four whorls, ये जो भी चार part है flower के, वो सारे receptacle के ऊपर arranged है, right? So this is receptacle.
these are arranged in whorls. So I had already explained about whorls when I explained about inflorescence, right? So again, for those who do not know, whorl मतलब क्या होता है? जब the arrangement is in circular formation, then we call it a whorl, right? Imagine the attractive color of the flower is because of the petals, and those petals are arranged in circular fashion, right? In circular manner, right? So that is called the arrangement in whorls. So all of these four parts of a flower are arranged in whorls, and these whorls are on the receptacle. So this, the basal portion is the receptacle. Now these parts of flowers we can divide into two types. These are accessory parts or non-essential parts and essential parts, right? So accessory parts क्या होते हैं? वो part flower के जो reproduction में help नहीं करते, they do not have any role in reproduction, right? But these are accessory parts which have some role in maybe helping in reproduction, or maybe attracting insects, or maybe the work of protection, right? So these are accessory parts, and the other bifurcation is essential parts. So essential parts are those parts that help in reproduction, that are the parts which are major parts related to reproduction, right? So we are going to understand these parts of flower in terms of accessory parts and essential parts. So let us see that what are the accessory or non-essential parts. These are sepals and petal, right? So we know what is sepal. Flower ke niche jo ekdam chote chote leaf like structure hote hain, this looks like leaf, right? अगर आपने बर्ड देखा हो कोई भी प्लांट का, तो उस बर्ड पे एक ग्रीन कवर होता है पूरा, तो वो ग्रीन कवर इज़ एक्चुअली सेपल, एंड सेपल हैज़ द फंक्शन ऑफ प्रोटेक्शन. सो सेपल इज़ मेनली टू प्रोटेक्ट द फ्लावर और टू प्रोटेक्ट द बर्ड, राइट? सो व्हेन द फ्लावर ओपन्स, दिस सेपल्स लुक वेरी स्मॉल एंड लीफ लाइक. सो दिस ग्रीन स्ट्रक्चर दैट यू सी आर एक्चुअली सेपल्स, right? So one accessory part is sepal, and these are small leaf like green part as I told, and the another part is petal. So this, the very bright color jo hum flower ka dekhte hain, that is mainly because of petal. Petal ki wajah se hi flower ka jo color hai wo bright attractive hota hai, right? So wo jo attractive part hai wo petal hai. And petals could be many in number, right? Her flower mein apna alag number hota hai petal ka. So this is the bright attractive part, and it could be of any color. It could be yellow, purple, red, or maybe white. So it could be of any color. Now one more word that you need to know is perianth, right? So what is perianth? Perianth is बहुत सारे plants में क्या होता है कि petal और sepal दोनों इतने fused होते हैं कि हमें, मतलब दोनों एक जैसे ही होते हैं कि हमें पता ही नहीं चलता कि ये petal है कि sepal है, right? So when both of these are indistinguishable, we call it perianth. तो ये दोनों जब हम साथ में कोई term देते हैं petals or sepals को, then it is called perianth. So as I told, perianth is a word given to a combination of petal and sepal. In some plants, petals and sepals are actually fused, or maybe look almost same. So we cannot distinguish that which one is sepal and which one is petal, and therefore we name it as perianth, which is a combination of petal and sepal, right? So when the perianth, when the sepal is like petal, then we call the perianth as petaloid, and when the petal is like sepal, then we call the perianth sepaloid,
right? Anyhow, we do not have to actually go deep into it, but you can just remember that petals and sepals ka combination jo hai, that is called the perianth, right? So these together are called as perianth in some plants. Now, so accessory parts, as I told, is sepals and petals. Then this is pedicel, the stalk of the flower. I think we all know now, you all have already understood about the types of inflorescence. In that I had very clearly explained about the stalk of the flower or the pedicel, right? So this is the main stalk of the flower. Now, sepals. Sepal is a term given to one small leaf like green plant, a green part, right? So, but when these sepals are present together, so the collective term that we use is calyx, right? So, ज़रूरी नहीं है कि हर प्लांट में पांच ही सेपल होंगे या फिर चार ही सेपल होंगे. हर प्लांट में नंबर ऑफ सेपल्स वेरी करता है, चेंज होता है. तो जब एक ही ग्रीन पार्ट को, एक ही लीफ लाइक ग्रीन पार्ट को हम काउंट करते हैं तो उसको सेपल बोलते हैं. बट जब बहुत सारे सेपल्स को हम एक साथ कंसीडर करते हैं तो हम उसको कलेक्टिव टर्म जो देते हैं वो है कैलिक्स, राइट? सो कैलिक्स इज बेसिकली अ कलेक्टिव टर्म फॉर सेपल्स. सो देयर कुड बी वन फाइव सेपल्स, देन वी कॉल इट कैलिक्स, राइट? So calyx is the collective term for sepals, and similarly corolla is the collective term for petals. So petals bhi bahut sare hote hain, har flower mein petals ka number alag hota hai. To jab hum sare petals ko ek sath count karte hain to usko hum jo collective term dete hain, that is corolla, right? So the collective term for petals is corolla, where when many petals are present and when we consider it together, we call it corolla, right? So this is about the accessory parts or the non-essential parts. Now let us move towards the understanding of essential parts. So essential parts are mainly stamen. So one essential part is stamen. Stamen, we know it is the male reproductive organ, right? So a stamen basically has three parts. This is anther, connective, and the filament, right? So कोई भी स्टेमन हो उसके तीन पार्ट्स होते हैं. आप लोग ने सबने ऑलरेडी पढ़ा होगा. जो ऊपर वाला पार्ट होता है, जो कलरफुल पार्ट होता है, दैट इज एंथर. एंथर में पोलन्स होते हैं और पोलन्स जो है वो इंसेक्ट के ऊपर या फिर विंड की मदद से डिस्पर्स होते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं और पोलिनेशन होता है, राइट? सो एंथर कंसिस्ट्स ऑफ पोलन. देन कनेक्टिव इज समथिंग दैट कनेक्ट्स द एंथर एंड द फिलामेंट. फिलामेंट और एंथर को कनेक्ट करता हुआ जो पोर्शन है उसको कनेक्टिव बोलते हैं. एंड filament is this thread like structure which is actually bearing the anther, right? So filament wo structure hai jo anther ko pakad ke rakhta hai upar. So that is called filament. To ye jo black thread jaisa structure hai, this is called the filament, right? So this is about stamen. Stamen has three parts: anther, connective, and filament. And this is the reproductive, male reproductive part. So this is an essential part because this consists of the male reproductive part, right? And then the second part is pistil, and we know that pistil is the female reproductive part. Now pistil has also three parts. This is stigma. जो ऊपर वाला portion है वो stigma है. बीच वाला जो portion है उसको style बोलते हैं. And द बेजल पोर्शन, जहाँ पे एग प्रेजेंट है, जहाँ पे ओव्यूल प्रेजेंट है, राइट? इस पोर्शन को ओवरी बोलते हैं, राइट? सो स्टिग्मा जो है वो थोड़ा स्टिकी होता है. एंड स्टाइल जो है वो थ्रेड जैसा स्ट्रक्चर है, लॉन्ग स्ट्रक्चर है. तो स्टिग्मा के ऊपर पोलन आता है और पोलन फिर एंटर करता है स्टाइल में से. ट्यूब्यूलर स्ट्रक्चर है ये, और पोलन अंदर जाके ओव्यूल के साथ फर्टिलाइजेशन होता है और यहाँ पे फ्रूट बनता है,
ठीक है. सो पिस्टिल इज अ फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, राइट. सो ये तीनों को मिला के हम पिस्टिल बोलते हैं, ठीक है. अब पिस्टिल जो है वो अपना फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है फ्लावर का. अब लाइकवाइज स्टेमन में जो कलेक्टिव टर्म हम यूज़ करते हैं दैट इज़ कॉल्ड एंड्रोशियम. सो द कलेक्टिव टर्म फॉर स्टेमन इज एंड्रोशियम, राइट. सो ज़रूरी नहीं है कि स्टेमन सिर्फ एक होगा, देर कुड बी टू स्टेमन्स, फोर स्टेमन्स, फाइव स्टेमन्स और एन नंबर ऑफ स्टेमन्स. सो व्हेन ऑल ऑफ दिस स्टेमन्स वी कंसिडर टुगेदर इट इज़ कॉल्ड एंड्रोशियम. जब सारे स्टेमन्स को एक साथ कंसिडर करते हैं तो उसको एंड्रोशियम बोलते हैं. एंड सिमिलरली when there are many pistils, maybe two या three pistil होते हैं तो we call it gynoecium. So the collective term for pistil is gynoecium and the collective term for stamen is androecium, right. So I hope that you all are clear with this. So this is how we can describe the parts of a flower. Now there are some important terms about flower that we need to know. Since this will always be useful to you while describing plants. जब plant को describe करते हैं तो उसका flower जो है एक बहुत important character हो जाता है. तो flower को जब हम describe करते हैं तो हम flower को किन किन basis पे describe कर सकते हैं, right? So the first thing that we need to know about flower is incomplete flower and complete flower. तो incomplete flower क्या होता है और कंप्लीट फ्लावर क्या होता है. सो दिस इज बेस्ड ऑन द प्रेजेंस ऑफ पार्ट्स. मतलब कोई भी फ्लावर इनकम्प्लीट है या कंप्लीट है ये हम कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं. ऑन द बेसिस ऑफ प्रेजेंस ऑफ पार्ट्स, मतलब उसमें कौन सा पार्ट प्रेजेंट है. अभी ऑलरेडी हमने जो पार्ट्स है वो कौन से हैं वो हमने अभी सीखे, राइट. We already just understood about what are the parts of a flower. So based on the presence of parts, we can bifurcate into incomplete and complete flower. So let us understand that what is an incomplete flower first. So as I told that flower has four whorls, right? This is calyx, corolla, androecium and gynoecium. So what would be an incomplete flower? Flower in which any of the four whorls, that is calyx, corolla, androecium or gynoecium, is missing or absent, then we call it incomplete flower, right. So incomplete flower kya hoga? Flower ke jo char main parts hote hain, calyx, corolla, androecium or gynoecium, ye charo mein se koi bhi ek part jab missing hota hai to usko hum incomplete flower bolenge, right. So अब जब हम इनकम्प्लीट फ्लावर की बात करते हैं तो उसमें मेनली दो टाइप के फ्लावर्स हमको समझने होते हैं, विच आर स्टेमिनेट फ्लावर एंड पिस्टिलेट फ्लावर, राइट. सो ये एक इनकम्प्लीट फ्लावर है. कैसे? क्योंकि ये स्टेमिनेट फ्लावर है. स्टेमिनेट फ्लावर इज डिराइव्ड फ्रॉम द वर्ड ऑफ स्टेमन. स्टेमन हमको पता है कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है. तो अगर आप ध्यान से देखो तो इस फ्लावर में सिर्फ मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ही प्रेजेंट है, मतलब सिर्फ स्टेमन्स ही प्रेजेंट है. सो इन दिस फ्लावर ओनली स्टेमन्स आर प्रेजेंट, राइट. सो एज ओनली स्टेमन्स आर प्रेजेंट दिस इज कॉल्ड एज स्टेमिनेट फ्लावर, राइट. एंड देयरफॉर दिस इज एन इनकम्प्लीट फ्लावर बिकॉज इट इज मिसिंग वन व्हॉल विच इज पिस्टिल, right. So this flower is missing pistil but it has stamen, corolla and calyx present, but since it is having stamen so it is called a staminate flower. Similarly the another type of incomplete flower is pistillate flower. See agar aap is flower mein dekho to beech mein sirf pistil present hai, राइट. पर कोई भी स्टेमन्स प्रेजेंट नहीं है. सो देर आर नो स्टेमन्स प्रेजेंट, ओनली पिस्टिल इज प्रेजेंट. देन इट इज़ कॉल्ड पिस्टिलेट फ्लावर. दिस इज एन इनकम्प्लीट फ्लावर बिकॉज तीन वॉल ही प्रेजेंट है, कोरोला, केलिक्स और गाइनोशियम या तो पिस्टिल, राइट. बट यहाँ पे कोई स्टेमन्स प्रेजेंट नहीं है. सो देयरफॉर इट इज़ कॉल्ड पिस्टिलेट फ्लावर बिकॉज देर इज पिस्टिल प्रेजेंट. Now this is a type of incomplete flower. These two are incomplete flower. Now let us understand that what is a complete flower.
So flower in which all four whorls are present would be termed as a complete flower. ठीक है, सो इनकम्प्लीट फ्लावर क्या होगा, जिसमें चारों वॉल में से कोई भी एक वॉल एब्सेंट है. तो कम्प्लीट फ्लावर क्या होगा, जिसमें चारों के चारों वॉल्स प्रेजेंट है, मतलब केलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम और गाइनोशियम प्रेजेंट है, तो उसको कम्प्लीट फ्लावर बोलते हैं. राइट, सो ये जो फ्लावर है ये कम्प्लीट है. क्यों? क्योंकि यहाँ पे केलिक्स है, कोरोला है, पिस्टिल है एंड स्टेमन है. सो चारों वॉल्स आर प्रेजेंट एंड देयरफॉर दिस इज कॉल्ड द कम्प्लीट फ्लावर. राइट, नाउ देर आर सम अनदर रिलेटेबल टर्म्स दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड विथ इनकम्प्लीट एंड कम्प्लीट फ्लावर. सो दीज टू फ्लावर्स कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज इम्परफेक्ट फ्लावर. नाउ यू माइट थिंक दैट वॉट इज इम्परफेक्ट फ्लावर. सो फ्लावर्स दैट डू नॉट हैव आइदर मेल और फीमेल पार्ट. तो किसी भी फ्लावर में जब मेल या फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट प्रेजेंट नहीं होता है तो उसको इम्परफेक्ट फ्लावर भी बोलते हैं. तो ये जो दो फ्लावर है ये दोनों इनकम्प्लीट फ्लावर तो है ही, बट अपार्ट फ्रॉम दैट इट इज़ ऑल्सो इम्परफेक्ट फ्लावर. तो ये इम्परफेक्ट फ्लावर भी है और ये इनकम्प्लीट फ्लावर भी है. इनकम्प्लीट इसलिए है क्योंकि इसमें कोई एक वर्ल नहीं है, और इम्परफेक्ट इसलिए है क्योंकि इसमें एक में फीमेल पार्ट नहीं है और एक में मेल पार्ट नहीं है. राइट, सो दिस कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज इम्परफेक्ट फ्लावर एंड दिस कैन बी कॉल्ड एज अ परफेक्ट फ्लावर, बिकॉज अ परफेक्ट फ्लावर इज अ वन दैट हैव मेल एंड फीमेल पार्ट प्रेजेंट. तो जब मेल और फीमेल पार्ट दोनों एक फ्लावर में प्रेजेंट होता है तो उसको परफेक्ट फ्लावर बोलते हैं. राइट, सो इसलिए ये जो फ्लावर है इसमें फीमेल पार्ट भी है, मेल पार्ट भी है, तो इसलिए इसको हम परफेक्ट फ्लावर बोल सकते हैं. तो अगर आप नोटिस करो, इफ़ यू हैव नोटिस्ड, इनकम्प्लीट फ्लावर इज़ रिलेटेड टू ऑल द फोर वर्ल्ड्स. राइट, इनकम्प्लीट और कम्प्लीट का जो बाइफर्केशन है वो चारों वर्ल्ड से जुड़ा हुआ है, पर इम्परफेक्ट का जो बाइफर्केशन है वो मेनली रिप्रोडक्टिव पार्ट से जुड़ा हुआ है. ठीक है, तो इम्परफेक्ट फ्लावर में हम सिर्फ रिप्रोडक्टिव पार्ट की बात करते हैं, परफेक्ट फ्लावर में हम सिर्फ रिप्रोडक्टिव पार्ट की बात करते हैं, पर इनकम्प्लीट और कम्प्लीट फ्लावर में हम चारों पार्ट की बात करते हैं, मतलब रिप्रोडक्टिव पार्ट भी और एसेंशियल पार्ट भी. ठीक है, अब नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन अबाउट अ वेरी इम्पॉर्टेंट सेंटेंस. प्लीज़ अंडरस्टैंड दिस दैट the imperfect flower is always incomplete. right, imperfect flower जो होता है वो हमेशा incomplete होता है. क्यों? क्योंकि imperfect flower क्या होता है, जिसमें male या female part नहीं होता. what is imperfect flower, in which male or female part is missing. मतलब it is obvious that in an imperfect flower always one wall तो missing ही होगा. तो एक वॉल मिसिंग है चार में से, उसका मतलब इम्परफेक्ट फ्लावर इज ऑलवेज वुड बी ऑलवेज एन इनकम्प्लीट फ्लावर. राइट, सो इट इज़ वेरी ऑब्वियस दैट इम्परफेक्ट फ्लावर विल ऑलवेज बी इनकम्प्लीट, बिकॉज वन वॉल विल ऑलवेज बी मिसिंग, मेल और फीमेल. एंड बिकॉज द क्राइटेरिया ऑफ इनकम्प्लीट फ्लावर इज दैट एनी वन वॉल शुड बी मिसिंग, सो इम्परफेक्ट फ्लावर विल ऑलवेज हैव वन वॉल मिसिंग. इम्परफेक्ट फ्लावर के पास हमेशा एक वॉल मिसिंग होगा, इसलिए इम्परफेक्ट फ्लावर हमेशा इनकम्प्लीट होता है. बट इनकम्प्लीट फ्लावर इज नॉट ऑलवेज इम्परफेक्ट, पर इनकम्प्लीट फ्लावर जो होता है वो हमेशा इम्परफेक्ट नहीं होता. कैसे नहीं होगा? क्योंकि फॉर एग्जाम्पल इनकम्प्लीट फ्लावर में क्या है, वॉट इज़ देयर इन इनकम्प्लीट फ्लावर, एनी वन वॉल इज मिसिंग. सो ऐसा भी हो सकता है कि कोई इनकम्प्लीट फ्लावर ऐसा है जिसमें केलिक्स या कोरोला मिसिंग है, पर मेल और फीमेल पार्ट तो प्रेजेंट है. मेल और फीमेल पार्ट प्रेजेंट है तो मतलब वो इम्परफेक्ट फ्लावर तो हो नहीं सकता. ठीक है, देयरफॉर एन इनकम्प्लीट फ्लावर माइट मिस केलिक्स और कोरोला, बट it might have androecium and gynoecium present, and when androecium and gynoecium are present then it cannot be an imperfect flower.
right? So incomplete flower is not always imperfect, right? I hope that these two sentences are clear with you. Please do not mix up the both. It is very important to understand this, right? So this is about incomplete and complete flower. Okay, another important thing. So this incomplete flower can also be called as unisexual flowers. Because what are unisexual flowers? Unisexual flowers का क्या मतलब होता है? ऐसे फ्लावर जिसमें या तो सिर्फ या कोई एक ही पार्ट प्रेजेंट है, या तो मेल या तो फीमेल, मतलब दो में से कोई एक ही सेक्स प्रेजेंट है. तो यूनिसेक्सुअल फ्लावर में ये जो स्टेमिनेट फ्लावर है, ये यूनिसेक्सुअल फ्लावर है क्योंकि इसमें पिस्टिल एब्सेंट है. पिस्टिलेट फ्लावर भी यूनिसेक्सुअल है क्योंकि इसमें मेल पार्ट एब्सेंट है. सो यूनिसेक्सुअल मीन्स एनी वन रिप्रोडक्टिव पार्ट इज प्रेजेंट, देन इट इज कॉल्ड यूनिसेक्सुअल फ्लावर. एंड देयरफॉर द इम्परफेक्ट फ्लावर कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज यूनिसेक्सुअल फ्लावर. Imperfect flower can also be called as unisexual flowers, and complete flower will always be called complete, or perfect flower can also be called as bisexual flowers. Bisexual means both the sexes are present in the same flower, right? So therefore this is bisexual flower. Now I hope that this is clear with you. Now we move towards looking into some examples. So this example that you see is of complete flower of hibiscus. This is a complete flower. Why? Because this flower has calyx, the red corolla. This is the style that is coming, right? This is the female part, and this yellow part that you see are the stamens. So all the male reproductive part, female reproductive part, non-essential parts, that is corolla and calyx, all are present. So चारों part इसमें present है और इसलिए ये complete flower है. और ये bisexual flower भी है क्योंकि दोनों reproductive organ एक ही flower में है. और ये perfect flower भी है क्योंकि यहाँ पे सारे ही parts male और female part present है, तो ये perfect flower भी है. Now this is an example of incomplete flower. ये स्टेमिनेट फ्लावर है. ये जो फ्लावर आप देख रहे हो, दिस फ्लावर इज ऑफ स्क्वैश प्लांट. स्क्वैश जो फ्रूट होता है उसका फ्लावर है ये. ये स्टेमिनेट फ्लावर है. अगर आप ये बीच में आप देखो तो दीज आर मेनली स्टेमन्स. ये जो है ये मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है, स्टेमन है, और इसमें कोई पिस्टिल प्रेजेंट नहीं है, राइट? सो दिस इज स्टेमिनेट फ्लावर. एंड सेम प्लांट का ये दूसरा फ्लावर है जिसमें पिस्टिल प्रेजेंट है पर स्टेमन नहीं है. तो आप देख सकते हो बीच में ये जो पोर्शन है ये पिस्टिल का है. इस फ्लावर में ये जो पोर्शन है ये स्टेमन का है. सो दिस फ्लावर हैज स्टेमन्स एंड दिस फ्लावर हैज पिस्टिल. सो बोथ आर ऑफ द सेम प्लांट. ये दोनों ही स्क्वैश फ्रूट के फ्लावर्स हैं, स्क्वैश प्लांट के फ्लावर्स हैं. ये दोनों फ्लावर्स एक ही प्लांट में होते हैं बट अलग अलग पोजीशन में होते हैं. दोनों की जगह अलग अलग होती है एक ही प्लांट में. सो दिस इज अ स्टेमिनेट फ्लावर एंड दिस इज अ पिस्टिलेट फ्लावर. एंड देयरफॉर दिस इज एन इनकम्प्लीट फ्लावर ऑफ स्क्वैश प्लांट. एंड ऑल्सो दिस कुड बी कॉल्ड एज यूनिसेक्सुअल फ्लावर क्योंकि दोनों फ्लावर्स अलग हैं. ये मेल फ्लावर है, ये फीमेल फ्लावर है, राइट? सो आई होप ये पॉइंट आपको एग्जाम्पल्स के साथ क्लियर होगा. नाउ वी मूव टूवर्ड्स द अंडरस्टैंडिंग ऑफ वन अनदर इम्पॉर्टेंट टर्म. सो जब एक फ्लावर इनकम्प्लीट होता है, राइट? तो इनकम्प्लीट फ्लावर जो है, इनकम्प्लीट फ्लावर्ड प्लांट जो है उसको हम दो तरीके से नेम कर सकते हैं, मोनोइशियस प्लांट एंड डायोइशियस प्लांट. जब किसी भी प्लांट में फ्लावर इनकम्प्लीट होता है तो वो प्लांट दो तरह के होते हैं, मोनोइशियस एंड डायोइशियस. सो व्हाट इज अ मोनोइशियस प्लांट? व्हेन बोथ इम्परफेक्ट फ्लावर आर ऑन द सेम प्लांट. जब एक ही प्लांट पे दोनों इम्परफेक्ट फ्लावर प्रेजेंट हो
तो उसको मोनोइशियस प्लांट बोलते हैं। पर ये जो फ्लावर होंगे वो डिफरेंट लोकेशन में होंगे, सेम ही प्लांट पे, एक ही प्लांट पे अलग अलग जगह पे प्रेजेंट होते हैं। तो ये जो आप एग्जांपल देख रहे हो, दिस इज़ एन एग्जांपल ऑफ मोनोइशियस प्लांट। ये सेलिक्स ट्री है, तो सेलिक्स ट्री में ये जो नीचे हैंगिंग दिख रहा है ये मेल फ्लावर है, और ये स्ट्रेट जो दिख रहा है ये फीमेल फ्लावर है। तो ये जो प्लांट है ये मोनोइशियस है, क्योंकि एक ही प्लांट में मेल और फीमेल फ्लावर दोनों प्रेजेंट है, पर अलग अलग लोकेशन पे प्रेजेंट है। राइट, सो दिस इज एन एग्जांपल ऑफ सेलिक्स ट्री एंड अ मोनोइशियस प्लांट। एंड सो दिस इज फीमेल फ्लावर एंड दिस इज द मेल फ्लावर। नाउ व्हाट इज अ डायोइशियस प्लांट? व्हेन इम्परफेक्ट फ्लावर्स आर ऑन डिफरेंट प्लांट। तो जब मेल और फीमेल फ्लावर दोनों ही अलग अलग प्लांट पे है तो उसको डायोइशियस प्लांट बोलते हैं। सो लेट अस अंडरस्टैंड दिस विद दिस डायग्राम। दिस इज फीमेल प्लांट। इस वाले प्लांट में सिर्फ फीमेल पिस्टिल फ्लावर प्रेजेंट है, और इस वाले प्लांट में सिर्फ मेल स्टेमिनेट फ्लावर प्रेजेंट है। तो ये मेल प्लांट है, ये फीमेल प्लांट है। सो the female plant only has female flower and the male plant only has male flower, then we call it as dioecious plant, where both the imperfect flowers are on different plant. तो ऐसे plant के examples बहुत सारे हैं, but I did not get a relatable image. मुझे एक अच्छा image नहीं मिला कोई example का, so इसलिए I have not kept any photograph here, but I think you can now clearly understand with this diagram, right? So examples काफ़ी सारे हैं, these are mulberry, dates, spinach, holly, etc. Maybe आप लोग इन examples को google कर सकते हो तो आपको इनसे related images मिलेंगे, right? So this is about monoecious and dioecious plant. Now we move towards the understanding of actinomorphic and zygomorphic flower, right? So now this bifurcation is based on symmetry. अब ये जो criteria है यहाँ पे क्या है, symmetry के basis पे actinomorphic और zygomorphic flower बता सकते हैं। तो symmetry क्या होता है? Symmetry मतलब एक जैसा, यानी कि पूरे पार्ट में कितना रिसेम्बलेंस है, कोई भी पार्ट कितना एक जैसा है, साइज और शेप कितना एक जैसा है, तो उसको सिमेट्री बोलते हैं। मतलब पूरा जो पार्ट है वो कितना इक्वल है, कितना सिमिलर है, उसको सिमेट्री बोलते हैं। या तो अनदर वर्ड कुड बी कितनी समानता है, ठीक है, तो दैट इज़ कॉल्ड सिमेट्री। Let us look into what is actinomorphic and zygomorphic flower. So actinomorphic flower जो होता है, this is a radially symmetrical flower. Radially symmetrical का क्या मतलब होता है? Radially symmetrical means that the flower could be divided into many equal parts. बेस्ड जब हम एक प्लेन से कट करते हैं तो उस फ्लावर को हम बहुत सारे इक्वल पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। रेडियली सिमेट्रिकल का सिंपल मीनिंग क्या होगा कि अगर आप इसके रेडियस पे देखो तो ये फ्लावर जो है एक जैसा ही दिखता है, इसके सारे पार्ट्स एक जैसे हैं, राइट? सो दिस इज़ एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर। सो एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर हैज़ ऑल ऑफ इट्स पार्ट्स equal, and therefore when you divide it into any half you will get same on both the sides. So for example I divide this flower into this half, so ye wala part aur ye wala part same hoga. Again if I divide it into this part, so you will get this part and this part equal. If I divide it into this plane, then also this part and this part would be equal. If I divide again into this plane, then this part and this part would be equal, and same will happen if I divide it into this plane. So if you divide the flower into any two halves, then actinomorphic flower you will get equal parts on both the sides.
तो एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर में आप किसी भी प्लेन में डिवाइड करो फ्लावर को, आपको दोनों तरफ फ्लावर का जो हिस्सा है वो एक जैसा ही मिलेगा. सो दैट इज़ कॉल्ड एक्टिनोमॉर्फिक. सो एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर कैन बी डिवाइडेड इनटू टू इक्वल हाफ्स अलोंग मोर देन वन लॉन्गिट्यूडिनल प्लेन. सो एक से ज़्यादा लॉन्गिट्यूडिनल प्लेन में आप जब कट करो तो वो फ्लावर इक्वल हाफ में ही निकलेगा. सो दैट इज़ कॉल्ड एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर. नाउ लेट इज़ अंडरस्टैंड दैट वॉट इज़ जाइगोमॉर्फिक फ्लावर. सो ये एक जाइगोमॉर्फिक फ्लावर का एग्जाम्पल है. कुछ फ्लावर्स ऐसे भी होते हैं, तो अगर आप इस फ्लावर को देखो तो ये आपको एक जैसा नहीं दिखेगा. ऊपर वाला पार्ट जो है वो अलग है. द पार्ट प्रेजेंट इन द डाउन पोर्शन, राइट, इन द बिलो पोर्शन इज डिफरेंट. साइडवर्ड्स पोर्शंस आर डिफरेंट. सो अ जाइगोमॉर्फिक फ्लावर इज एक्चुअली बाइलेटरली सिमेट्रिकल. सो जाइगोमॉर्फिक फ्लावर में बाइलेटरल सिमेट्री होती है. नाउ व्हाट इज बाइलेटरल? बाइलेटरल का मतलब होता है कि आप कोई भी दो साइड ही एक जैसा होगा, राइट. अगर आप एक एक प्लेन में उसको कट करोगे, एक कट करोगे, तो दोनों तरफ आपको एक जैसा मिलेगा, पर ऐसा सिर्फ एक ही बार होगा, राइट. सो दैट इज कॉल्ड बाइलेटरली सिमेट्रिकल. मतलब दो, कोई भी दो तरफ ही एक जैसा आपको सिमेट्री मिलेगा. सो दिस कैन बी डिवाइडेड इनटू टू इक्वल हाफ्स अलोंग वन प्लेन ओनली. सो यू कैन ओनली डिवाइड सच अ फ्लावर इनटू टू इक्वल हाफ्स ओनली बाय वन प्लेन. एक ही प्लेन में आप कट कर सकते हो. एक्टिनोमॉर्फिक की तरह सब प्लेन में आप कट करोगे तो इक्वल हाफ्स नहीं मिलेगा. फॉर एग्जाम्पल, ये जो है, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ से कट किया. सो वॉट आई विल गेट दैट दिस पार्ट एंड दिस पार्ट आर इक्वल बिकॉज यू आर गेटिंग हाफ ऑफ दिस पेटल, वन दिस पेटल, वन दिस पेटल, सिमिलरली हाफ ऑफ दिस पेटल, वन दिस पेटल एंड वन दिस पेटल. सो दिस इज अ जाइगोमॉर्फिक फ्लावर वेयर यू कैन ओनली डिवाइड इट इंटू वन हाफ. सिर्फ एक ही बार आपको दोनों तरफ सेम मिलेगा. अब अगर मैं इसको इस प्लेन में कट करूँगी तो आप देख सकते हो दैट दिस पार्ट वुड बी डिफरेंट एंड दिस पार्ट वुड बी डिफरेंट. इफ़ आई कट इट इनटू दिस प्लेन, दिस वुड बी डिफरेंट एंड दिस वुड बी डिफरेंट. इफ़ आई कट इट इनटू दिस प्लेन, देन दिस पोर्शन एंड दिस पोर्शन वुड बी डिफरेंट. सो यू आर नॉट गोइंग टू गेट सेम पोर्शन इन एवरी प्लेन. So this is a zygomorphic flower. So actually these planes are not needed. Only one plane can give you two equal parts, right? So this is the difference of actinomorphic and zygomorphic flowers. Now zygomorphic flower जो होता है उसके petals अलग अलग name होते हैं. तो दिस इज़ ओनली फॉर योर अंडरस्टैंडिंग. जाइगोमॉर्फिक फ्लावर का जो सबसे बड़ा वाला पेटल होता है दैट इज़ कॉल्ड स्टैंडर्ड और बैनर. साइड वाले जो पेटल्स होते हैं उसको विंग या एले बोलते हैं, और नीचे वाले जो पेटल्स होते हैं उसको कील या कैरीना बोलते हैं, राइट. सो एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर को रेगुलर फ्लावर भी बोल सकते हैं बिकॉज रेगुलर फ्लावर्स क्या होते हैं, जिसमें सेपल्स, पेटल्स सब कुछ सेम साइज और शेप का है. अ रेगुलर फ्लावर इज द वन इन विच सेपल्स एंड पेटल्स आर ऑफ द सेम साइज एंड शेप. सो दिस इज अ रेगुलर फ्लावर. इफ यू सी द पेटल्स आर ऑल ऑफ द सेम साइज. एंड जाइगोमॉर्फिक फ्लावर वुड बी कॉल्ड एन इरेग्युलर फ्लावर बिकॉज सेपल्स एंड पेटल्स आर नॉट ऑफ द सेम साइज एंड शेप. सो सेपल्स एंड पेटल्स डू नॉट हैव द सेम साइज एंड शेप. तो यहाँ पे आप पेटल्स देख सकते हो कि सब अलग अलग शेप और साइज के हैं, जिसकी वजह से इसकी सिमेट्री बायलैटरल होती है एंड दिस कैन नॉट बी डिवाइडेड इनटू एवरी प्लेन, राइट. सो दिस इज अ जाइगोमॉर्फिक फ्लावर. नाउ एन एग्जांपल ऑफ एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर इज द फ्लावर ऑफ कॉस्मॉस प्लांट. दिस इज़ एन एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर. ये फ्लावर जो है इसके सारे ही पेटल्स एक जैसे हैं और इसलिए ये एक एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर है, राइट. मैं इसको किसी भी प्लेन से कट करूँगी, मुझे सेम ही पार्ट मिलेगा दोनों तरफ. एंड दिस इज़ एन एग्जाम्पल ऑफ जाइगोमॉर्फिक फ्लावर. ये पी प्लांट का एग्जाम्पल है, राइट. पी प्लांट मतलब आपका जो वटाना होता है,
या तो मटर जो होता है दैट इज़ कॉल्ड पी प्लांट, तो ये पी प्लांट का फ्लावर है। सो आप देख सकते हो ये जो बड़ा वाला आपको दिख रहा है दिस इज़ स्टैंडर्ड और बैनर, वैसे ही ये वाला जो है विंग और एले है, और नीचे होगा वो होगा कील और करीना, राइट। सो दिस इज जाइगोमॉर्फिक फ्लावर ऑफ पी। इसको आप कट करोगे तो आपको इक्वल हाफ्स नहीं मिलेंगे, सिर्फ एक एक ही पार पोर्शन में इक्वल हाफ मिलेगा। सिमिलरली दिस इज ऑल्सो जाइगोमॉर्फिक फ्लावर ऑफ क्लाइटोरिया, दिस इज अ क्लाइंबर, राइट। सो दिस पार्ट इज स्टैंडर्ड और बैनर, राइट। सो दिस इज ऑल्सो अ जाइगोमॉर्फिक फ्लावर, यू विल नॉट गेट इक्वल हाफ्स अलॉन्ग ऑल द प्लेन्स। Now this can be called as a regular flower because its sepals and petals are of same size and shape, and these two will be called as irregular flowers because their petals and sepals are not of the same size and shape. Now this is types of flower based on position of the ovary. अब ovary का position कैसा है उसके basis पे there are three types of flower. राइट। सो व्हेन द पेटल्स एंड सेपल्स आर इंसर्टेड बिलो ओवरी, अब ये जो है दिस इज़ योर ओवर, दिस इज़ द ओवरी ऑफ द फ्लावर, राइट। सो पेटल्स एंड सेपल्स आर इंसर्टेड बिलो ओवरी, तो अगर आप देखो तो ये जो भी आपका रिप्रोडक्टिव पार्ट और पेटल सेपल्स जो है वो ओवरी के नीचे से स्टार्ट होता है। The all the parts, all the whorls, they actually start from the lower portion of the ovary. So this is ovary, and this from below the ovary this starts. Then this is called as hypogynous ovary. Hypogynous मतलब कोई चीज़ जब नीचे से start होती है तो उसको हम hypogynous बोलते हैं. Sorry, so this is called hypogynous flower, right? Because all the other parts are arising from below the ovary. Then next type of flower is where the petals and sepals are inserted above ovary. अभी आपका ovary है flower का, तो यहाँ पे petals and sepals जो है वो ovary के ऊपर से start हो रहे हैं, देखो, right? So all the stamen, petals, sepals are from above the ovary, and therefore such a flower is called as epigynous flower. तो epi मतलब ऊपर, so therefore यहाँ पे क्या होगा, पेटल्स, सेपल्स, स्टेमेंस सब कुछ ओवरी के ऊपर से स्टार्ट होता है और इसलिए इसको एपीगाइनस फ्लावर बोलते हैं। एंड द थर्ड इज वेयर इक्वल पोर्शन ऑफ ओवरी अबाउ एंड बिलो द इंसर्शन पॉइंट, मतलब जहाँ से पेटल्स, सेपल्स और स्टेमेंस सब स्टार्ट होता है वो ओवरी का बीच का पोर्शन होता है, तो ओवरी का इक्वल आधा हिस्सा ऊपर होगा और आधा हिस्सा नीचे होगा इस इंसर्शन पॉइंट से। इंसर्शन पॉइंट मतलब जहाँ से पेटल्स और सेपल्स स्टार्ट हुए वहाँ से आधा हिस्सा ओवरी का ऊपर होगा और आधा नीचे होगा। सो देयरफॉर सच फ्लावर इज कॉल्ड पेरीगाइनस फ्लावर, राइट। सो आई होप दैट दीज टाइप्स ऑफ फ्लावर्स आर ऑल्सो क्लियर विथ यू। सो दैट इज इट फॉर टूडे। If you think that the content of my channel has been useful to you, please subscribe to this channel Fernful Life, and don't forget to hit the bell icon to stay updated. Thank you.